अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राहिल और आप देख रहे हैं मक्की ऑटोज़ यूट्यूब चैनल। ये मज़दा RX 8 है, इसमें स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, तो अभी हम इसको चेक कर रहे हैं कि इसमें मसला है क्या। तो आप सब भाइयों के साथ, आप दोस्तों के साथ जो है शेयर करूँगा, क्योंकि इसके जो है वो सिलेंडर में जो है पानी आ रहा है। वो अब इसमें गैसकेट तो होती नहीं है, तो हमें ये देखना है कि इसके अंदर पानी आ कहाँ से रहा है। गाड़ी वाला का कहना ये है कि मैंने गाड़ी सही बंद की थी बिल्कुल, पर अब जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही है। तो अभी हम इसको चेक करेंगे। जिन भाइयों ने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह, और आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिलती रहेगी।